हेलो गाइस, वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग। आज है संडे और सुबह से हो रही ज़बरदस्त बारिश। हम सब रूम में बैठे थे और तभी हमें लग जाती है तगड़ी वाली भूख। और भूख लगते ही हमें आइडिया आता है कि चलो समोसे और कचौरी लेके आते हैं। और बारिश में ही बाइक उठा के निकल पड़ते हैं। शॉप पे पहुंच के करवाते हैं गरम गरम समोसे कचौरी पैक और चल देते हैं अपने रूम की तरफ। रूम में बैठ के सबने मस्त एंजॉय किया और ये खाने में बहुत ही टेस्टी हो रखे थे। बाहर हो रही थी बारिश और मौसम एकदम ठंडा था। इस लौंडे की राइटिंग है। मैंने उर्दू में लिखा है। पता नाम ही नहीं समझ आ रहे हैं। और इवनिंग में बारिश रुक गई थी और वेदर पूरा खुल गया था। अगर ब्लॉग पसंद आया तो लाइक और कमेंट करना ना भूलें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।